इस एक ओरिंग के लिए मुझे इसका इंजन ओपन करना पड़ा। प्रॉब्लम जो है ना, मेन प्रॉब्लम यहीं पे थी। बाइक में प्रॉब्लम क्या है पहले वो दिखाता हूँ। बाइक को स्टार्ट किया और जैसे रेस देंगे ना, सीटी जैसी आवाज़ आएगी इंजन से, सुनना। जैसे ही एक्सीलेटर को देता हूँ फट करके आवाज़ आती है, हवा जैसे निकलता है। इसका मैंने हेड ओपन कर दिया, कंप्लीट हेड खोलना पड़ा था मुझे। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्नोज बाइक व्लॉग। मेरा नाम है इम्तियाज़। तो आज मेरे पास हीरो की स्प्लेंडर प्लस बाइक है। ओल्ड मॉडल है लेकिन स्प्लेंडर प्लस बाइक है। और इस बाइक में प्रॉब्लम ये हो रही है, बाइक चल रही फर्स्ट क्लास, स्टार्ट हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है। बट दिक्कत क्या, जैसे ऐसे एक्सीलेटर लूँगा ना झटके में, एक्सीलेटर को झटके में लेते हैं ना तो इंजन से फट करके आवाज़ आती है। आप लोगों को मैं स्टार्ट करके बाइक सुना देता हूँ, पहले वो साउंड, वो आवाज़, उसके बाद में बताता हूँ करना क्या है। चलो पहले इस बाइक को स्टार्ट करता हूँ और साउंड आप लोग सुनना। जैसे ही एक्सीलेटर मैं दूंगा ना झटके से तो फट करके आवाज़ आएगी सीटी जैसे। तो अब मैं इसको खोलता हूँ और जो साउंड आ रहा है वो किस किस को समझ में आया है आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। जैसे ही मैं झटके से रेस देता हूँ ना बाइक की, वैसे ही फट फट करके आवाज़ आती है, मतलब हमेशा आती है ये आवाज़। तो ये आवाज़ अगर आ रही है तो इसको तुरंत ठीक करवा लेना, वरना प्रॉब्लम में आ जाओगे। जैसे मतलब कि जैसे एक्सीलेटर ले रहा हूँ ना, हवा जैसे निकल रही है, हेड के पास से हवा जैसे निकल रही है, फट फट करके हवा निकल रही है। तो अब मैं इसमें क्या करूँगा, इसका जो हेड है ना, हेड ओपन करना है। तो चलो अब मैं इसका फटाफट से हेड ओपन कर लेता हूँ और इसमें जो भी कमी है, जो भी प्रॉब्लम है, सारा कुछ आप लोगों को दिखाऊंगा और बताऊंगा किस तरीके से ठीक कर सकते हो। बस आप लोगों को क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना है और कमेंट्स कर देना और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर देना है। अब खोलते हैं इसको फटाफट से, उसके बाद दिखाते हैं कि कमी कहाँ पे, आवाज़ क्यों आ रही, साउंड क्या, वो सारा कुछ आप लोगों को वीडियो में पता चल जाएगा। हेड निकालने से पहले एक काम करना, ये केम है, केम को फ्री कर लेना, मतलब पेचकस लगाना और इसको इस तरीके से फ्री कर लेना ये। अब इसके बाद हेड निकाल लेना। ये देखो ये बिल्कुल आराम से घूम रहा है ना केम। अब इसका हेड बाहर निकाल लेते हैं। तो इसका हेड मैंने खोल लिया है, हेड को साइड में रखते हैं। अब जो कमी है, जो प्रॉब्लम है, वो उस प्रॉब्लम को फेस करते हैं, देखते हैं कि कहाँ पे प्रॉब्लम है, आवाज़ क्यों आ रही थी रेस देने पे। तो आते हैं ब्लॉक साइड में और ब्लॉक की साइड में पता लगेगा कि हाँ कमी किस जगह पे है। देखो ये रही कमी, आप लोगों को नज़र आ रही होगी। पता है क्या कमी है, देखो आप लोगों के बिल्कुल सामने, ये बॉन्ड जो इतना ज़्यादा थोप देते हो ना, ये इतना ज़्यादा बॉन्ड मत थोपा करो। ये देखो ये बॉन्ड की वजह से क्या हो रहा है कि साउंड जो है वो आ रहा है, इसी बॉन्ड की वजह से। क्योंकि यहाँ से जो हवा है, एयर है, वो कन्वर्टर का जो पाइप लगा होता है ना, कन्वर्टर वाला, उस पाइप में ये हवा जाती है, साइलेंसर में भी जाती है। तो इतना ज़्यादा बॉन्ड लगाने से ये हुआ कि ये ब्लॉक हो गया। देखो इतनी ज़्यादा नहीं लगानी चाहिए बॉन्ड, जितनी ज़्यादा लगा देते हैं लोग। देखो ये इतनी ज़्यादा बॉन्ड कौन लगाता है यार।
आप लोग कमेंट्स करके बताना मुझे ये सही है या गलत है। इतनी ज़्यादा बॉन्ड लगाना चाहिए पैकिंग में किसी, ये चीज़ मुझे सही नहीं लगी, ये बहुत गलत है। इतनी ज़्यादा बॉन्ड लगाते हो पैकिंग में, तो पैकिंग में बॉन्ड मत लगाया करो। मैं आप लोगों को तरीका बताऊंगा किस तरीके से बॉन्ड यूज किया जाता है, ठीक है। इसकी वजह से प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। यहाँ पे ये लगती है, अब ये बॉन्ड इसको ब्लॉक कर देगी, इसमें से एयर नहीं जाएगी तो बाइक तो प्रॉब्लम करेगी। अब यहाँ से हवा नहीं निकल रही थी तो कमी क्या हुई पता है, साइलेंसर, ये देखो, ये मैं 1 मिनट इसको निकाल के साइड में रखता हूँ, ठीक। यहाँ से एयर नहीं गई तो क्या हुआ, पैकिंग यहाँ से देखो, ये ठीक है, यहाँ पे देखो जल गई ना पैकिंग। ये एयर यहाँ से निकल रही थी, इस जगह से एयर निकल रही थी, क्योंकि ये ब्लॉक था, ये जो होल था ये ब्लॉक था, ये वाला होल पूरा ब्लॉक था, वहाँ से एयर निकलने लगी। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि जो रेसी बॉन्ड है वो बहुत कम पैकिंग में यूज करा करो। इतना ज़्यादा भर देते हो कि पूरा जो होल ही है वही ब्लॉक हो जाता है। अब ये पैकिंग को देखो, दोनों साइड से इसमें एयर निकल रही थी, ये देखो, इसी ओरिंग के वजह से जो इतनी ज़्यादा बॉन्ड लगाई थी, इसी वजह से यहाँ से एयर निकलना स्टार्ट हो गई, पैकिंग बेकार हो चुकी है इसकी। ये देखो, ये पूरा काला पड़ गया। आप लोगों को तो पता चल ही रहा होगा कि यहाँ से एयर निकल रही है, तब तो ये काला पड़ा हुआ है। बाकी और जगह बिल्कुल ठीक है। देखो ये भी बॉन्ड है, देखो भाई साहब, इतनी ज़्यादा यार बॉन्ड एक हेड में लगती है क्या यार। चलो इसको फटाफट से पूरा क्लीन कर लेते हैं, पूरा क्लीन मैं कर लेता हूँ, और ये पैकिंग को चेंज करना पड़ेगा, और यहाँ पे भी पूरा क्लीन कर लेते हैं, उसके बाद में सारा कुछ फिटिंग करते हैं, है ना। और एक चीज़ और दिखाता हूँ आप लोगों को, इसका जो पिस्टन है वो टॉप पे ले लिया है, पिस्टन को क्लीनिंग कर दिया पूरा। ये देखो पिस्टन पूरा क्लीन कर लिया है, और जो यहाँ पे पूरी क्लीनिंग होती है वो भी कर लिया है, हेड भी पूरा बढ़िया तरीके से क्लीन कर लिया है, ठीक। अब इसकी ये है पैकिंग, और रेसी बॉन्ड है। बॉन्ड कितने हिसाब से लगाता हूँ वो चीज़ गौर करना। चलो अब इसको फिटिंग करते हैं। प्रॉब्लम जो थी वो आप लोगों को समझ में आ गई। देखो बिल्कुल नॉर्मल रेसी बॉन्ड यूज किया है, क्योंकि ओल्ड बाइक है काफ़ी, तो रेसी बॉन्ड यूज कर रहा है, लेकिन बहुत कम मात्रा में रेसी बॉन्ड लगाया इस ट्यूब में मैंने, इस पैकिंग में बहुत कम। तो इसी तरीके से लगाना, बहुत कम रेसी बॉन्ड का यूज करना पैकिंग में। बहुत ज़्यादा लगाने से यही प्रॉब्लम होती है कि होल जो होते हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं, और फिर बाइक का इंजन प्रॉब्लम करने लगता है। और बहुत से लोगों को समझ में ही नहीं आएगा कि प्रॉब्लम है कहाँ पे। दोनों डावेल्स याद रखना, दोनों डावेल से भूलना ही नहीं। पैकिंग कभी भी लगाना हेड में या ब्लॉक की, तो दो डावेल्स दोनों में लगते हैं, उनको लगाना भूलना ही मत बिल्कुल। अब ये ओल्ड इंजन है, मतलब कि पुरानी बाइक है स्प्लेंडर, तो ये वाली जो एक भोगली है ना वो यहाँ पे लगेगी, ये ओरिंग के साथ में, ठीक। ये कोई बॉन्ड मत यूज करना यहाँ पे, ये ठीक। अब जो है इसमें एक ओरिंग और वाशर, उसमें आप लोगों ने देखा जब मैंने शुरू में खोला था वो सिर्फ और सिर्फ ओरिंग थी, वाशर वहाँ पे था ही नहीं, क्योंकि वाशर इस बाइक में लगता है, सेल्फ वाले में नहीं लगता। ये वाशर की मैं बात कर रहा था। देखो ओरिंग और वाशर एक साथ इस यहाँ पे बैठता है, इस जगह पे, इसको मैं यहाँ पे बैठा लिया। देखो कोई बॉन्ड दिख रही है आप लोगों को यहाँ पे, बिल्कुल क्लीन, ये देखो बिल्कुल क्लीन। इस तरीके से पैकिंग में रेसी बॉन्ड यूज करना है। अब इसका हेड है पूरा हमने कंप्लीट क्लीन कर ही लिया है, बस इसको फिट कर देते हैं। जो कमी थी, प्रॉब्लम थी, वो हो जाएगी सॉल्व। जो एयर निकल रही थी एक्सीलेटर झटके में लेने से, वो प्रॉब्लम अब नहीं होगी। उससे काफ़ी ज़्यादा कभी कभी क्या होता है कि बाइक स्टार्ट नहीं होती। अगर ये कुछ दिन और चलती तो ये बाइक बंद हो जाती, स्टार्ट नहीं होती जब तक हम इसकी पैकिंग नहीं चेंज करते। और जब ये बंद हो जाती है तो समझ में भी नहीं आता है कि हाँ कमी कहाँ पे है, क्योंकि बाइक चालू ही नहीं होगी तो इंजन में कमी कहाँ ढूंढ पाओगे। तो ध्यान आप लोगों को रखना है। बाकी चलो अब इसका हेड कंप्लीट करता हूँ मैं। हेड मैंने इसका फिटिंग कर दिया, लेकिन टापा मैंने नहीं लगाया। ये जो पैकिंग है ना टापा वाली, ये भी चेंज कर रहा हूँ बिना रेसी बॉन्ड के। ट्यूब लगा रहा हूँ, देखो वो पैकिंग लगा रहा हूँ। रेसी बॉन्ड इस पैकिंग में यूज मैंने नहीं किया, और ना आप लोगों को करना है। एक जगह पे हेड वाली जो है उसमें लगाना बस, उसके बाद कहीं पे भी मत लगाना। ये देखो ये इसका टॉप कवर है, ये भी लगा के कंप्लीट फिटिंग कर देते हैं। यहाँ पे एरो बना हुआ, ये एरो साइलेंसर साइड में रखना है, बैठ जाएगा।
इसकी मैंने टाइमिंग मिला ली है, मैच कर दी। यहाँ पे देखो ये जो स्प्रॉकेट का ये है टी और ये है हेड में, इसको और इसको सामने मैच करा देना, टाइमिंग मिल जाएगी। और जो इसमें पिस्टन था वो मैंने टॉप पे लिया था, मतलब हमको मैग्नेट साइड से कोई टाइमिंग नहीं मिलानी पड़ी। पिस्टन टॉप पे लेने के बाद स्प्रॉकेट की टाइमिंग इस तरीके से मिला देना है। अब चलो इसको कंप्लीट करते हैं इंजन को, उसके बाद बाइक को स्टार्ट करके साउंड वो जो आ रहा था वो गया कि नहीं, ये चीज़ देखना। तो फाइनली बाइक हो चुकी है कंप्लीट, हमने इसका हेड कंप्लीट फिटिंग कर दिया, सारा कुछ कंप्लीट कर दिया है। अब बाइक को स्टार्ट करते हैं और झटके से रेस देते हैं। तो फाइनली बाइक हो चुकी है कंप्लीट। आप लोगों ने वीडियो में देखा छोटी सी गलती की वजह से मुझे इसका हेड जो है हेड ओपन करना पड़ गया। छोटी सी गलती थी, क्या प्रॉब्लम थी, रेसी बाउंड ज़्यादा लगा हुआ था ना। तो फाइनली बाइक हो चुकी कंप्लीट। बाइक को देते हैं कस्टमर को और ये वीडियो करते हैं एंड। ये वीडियो कैसी लगी आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर देना और मेरे चैनल पर न हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट और बेस्ट वीडियो के साथ।